हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इन्फोसैटो। आज मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ एक इलेक्ट्रिक कैटल जो कि स्वामी कंपनी का है और ये 1.5 लीटर की कैपेसिटी के साथ है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ इसके फीचर्स के बारे में और इसकी खूबियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये जो है वो इलेक्ट्रिक कैटल है, आप देख रहे हैं। ये इसका बेस है। इसी के थ्रू हम इसे पावर देते हैं और हमें बस सिंपली जो है इसके साथ इसके प्लग को लगाना होता है। बिकॉज़ मैं इसे इंडिया में यूज़ कर रहा हूँ और ये जो प्लग है वो हमारी कंट्री को सपोर्ट नहीं करता है, तो इसके लिए मुझे जो है यूनिवर्सल सॉकेट्स यूज़ करने पड़ेंगे ताकि हम इसे अपने सॉकेट्स में यूज़ कर पाएँ। और ये इसका बेस आपने देखा, जैसा कि ये देखने में बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही कॉम्पैक्ट सा है। 1.5 लीटर कैपेसिटी है इसकी। जब भी हमें इसके ढक्कन को ओपन करना होता है तो हमें सिंपली जो है इस बटन को प्रेस करना होता है और ये ओपन हो जाता है। और जब ये वन टाइम ओपन होता है तो फिर हम इसे होल्ड करके पूरा ओपन कर सकते हैं। और मैंने इसमें थोड़ी सी पानी भी डाल रखी हुई है ताकि हम इसकी टेस्टिंग कर सकें। ये स्टील है, इसके अंदर ये जो मेटल्स हैं वो स्टील्स हैं और ऊपर में जो है वो कोटिंग करी हुई है जो कि सॉफ्ट प्रूफ्ड है। और इसके साथ आप देख रहे हैं ये जो बटन है, अगर हम इसे डाउन करते हैं तो ये वर्किंग मोड में होता है, यानी कि ये जो जार है वो ऑन हो जाएगा और जब हम इसे ऊपर करते हैं तो ये ऑफ़ हो जाता है। तो इसमें फ़ीचर्स है, ये जब अपने आप जब ये पानी इसके अंदर या कुछ भी चीज़ें गर्म हो जाती हैं तो ये ऑटो कट हो जाता है। ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो स्विच ऑफ हो जाता है। और जब भी इसके अंदर पावर, जब इस जार को जब भी करंट या पावर सप्लाई मिलती है तो इस जो नॉब है, नॉब के अंदर में एक लाइट जलती है। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे काम करता है। ये मैंने इस बेस को पावर दे दी है और मैं अब इसके ऊपर इस जार को मैंने रख दिया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। मैंने स्विच ऑन कर दिया है और आप देख रहे हैं इसके अंदर एक लाइट जल गई है और ये पानी गर्म होने लगा इसके अंदर। तो देखते हैं ये कितना टाइम लेता है। इसके अंदर से एक साउंड आने लगी है। वाटर जब बॉयल होता है तो बहुत ही इंस्टेंट ये पानी को गर्म करता है और ये फिर ऑटोमेटिकली जो है इसे पावर ऑफ हो जाता है, यानी कि अब जो है ये पानी इसमें प्रॉपर जो है वो गर्म हो चुकी है, जिसके लिए ये ऑटो कट हो चुका है। आइए अब इसे हमने पावर से डिस्कनेक्ट करके हम इसे देखते हैं। आप देख रहे हैं इसके अंदर जो है पानी जो है वो बॉयल हो रही थी। तो बहुत ही इंस्टेंट और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है इसका पानी गर्म करने के लिए। तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं, बट इसकी जो पावर कंजप्शन है वो थोड़ी ज़्यादा है। ये 1800 वाट्स तक जो है ना वो बिजली कंज्यूम करता है जब हम इसे यूज़ करते हैं। तो इसकी कॉस्टिंग भी कुछ ज़्यादा नहीं है, ये कॉस्ट इफ़ेक्टिव है और आप चाहे तो इसे बाई कर सकते हैं किसी भी ऑनलाइन पोर्टल से। इससे जुड़े कोई भी सवाल और कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे बेझिझक इनबॉक्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।